दोस्तों एक छोटी सी जानकारी, ये हमारे पे वॉशिंग मशीन की स्पिन वाली मोटर है दोस्तों। और इसका ऐसा डाटा बताऊंगा दोस्तों, जिससे क्या है हमारी, आपने देखा होगा मशीन कई बार अक्सर डम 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 डमरू की तरह बजती रहती है, दोनों साइड इसका जो ड्रम होता है लगता रहता है। इससे क्या है क्योंकि कई बार देखा आपने बाजार की जो मोटर रिपेयर मोटर है उससे हमारा ड्रम डम डम करता रहता है। इसका ऐसा डाटा बता दूंगा दोस्तों, जिससे क्या हमारी डमरू की तरह नहीं बजेगा दोस्तों। इसमें जो हम टर्नें लेंगे दोस्तों 30 नंबर में, दोनों में हमें रनिंग और स्टार्टिंग में 30 ही नंबर रखना है दोस्तों। और टर्नें जो लेनी है 150 टर्नें लेनी है दोस्तों। इससे हमारी स्पीड अच्छी रहेगी और हमारा जो बीच का ड्रम होता है दोस्तों वो आवाज़ नहीं करेगा किसी तरह प्रकार से। कैसी लगी जानकारी?